हमारे घर में एक चोर है, दिखाएं देखो ये रही। ए चोर, क्या खा रही है तू गमले में से? हैं इधर इधर, अरे दो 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 चोर। तभी मैं सोचूं हमारा घर घर नहीं लगता है ना, तू ही है ना वो बदमाश। इधर आ। अयो ओए चिंकी चिंकी चिंकी, ओए चिंकी मिंकी इधर आओ, दोनों जने आ जाओ इधर आ जा। रोटी चाहिए? रोटी हैं? रोटी खाएगी? रोटी खानी है? आजा आजा, रोटी खिलाएंगे, देख तेरे को।